हेलो फ्रेंड्स, बुखार के साथ अगर सांस लेने में तकलीफ़ और सूखी खांसी है तो सचेत हो जाना चाहिए कि कोरोना के लक्षण हैं। देश दुनिया में संक्रमित लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही है। इस महामारी से हज़ारों लोगों की जान चली गई। फ्लू की तरह ही कोरोना के मुख्य लक्षणों में एक खांसी और सांस लेने की में कठिनाई है। अब भी तमाम लोग जिन्हें सूखी खांसी है मतलब नहीं समझते हैं कि इसको सामान्य खांसी से अलग नहीं कर पाते हैं। हमारी सांस की नली में तंतु या बहुत बारीक रेशे होते हैं। फेफड़ों में से जब बलगम इन पर आता है तो ये जानकारी मस्तिष्क को भेजते हैं। इस बलगम या कफ को निकालने के लिए खांसी आती है। सूखी खांसी बहुत सामान्य नहीं होती है, यह बहुत कम मामलों में पाई जाती है। सूखी खांसी में गलों में सूजन आ जाती है। यह काफ़ी उलझन पैदा करती है, गला बैठ जाता है। सूखी खांसी लगातार आती है। कोरोना के 60% से ज़्यादा मामलों में सूखी खांसी का आना मुख्य लक्षण है। कोरोना के बचाव के लिए गर्म भाप लेना अनिवार्य है। नाक के छिद्र में छोटे छिद्र होते हैं, उसमें 4 से 5 दिन कोरोना वायरस छुप जाता है, अतः भाप अवश्य लेना चाहिए। योग प्राणायाम 45 से 50 मिनट तक 1.5 घंटे तक अवश्य करना चाहिए। इंडिया टीवी पर 8 बजे से सुबह तथा शाम 5 बजे को शाम योग आता है तथा सिखाया जाता है। कान में रोज़ 2-2 बूंद तिल का या कड़ू का तेल अवश्य डालना चाहिए। आपस में एक दूसरे से दूरी बनाए रखें तथा मास्क पहनें। गर्म पानी, हल्दी, नमक मिलाकर गरारा करना चाहिए। इस कोरोना का बचाव ही सुरक्षा है। यदि यह वीडियो समय अच्छा लगे तो शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।